हेलो एवरीवन, वेलकम टू श्रेष्ठ किचन। आज मैं बनाऊंगी चिकन करी। इसे मैंने बहुत ही इजी वे में, कम समय में और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनाने की कोशिश की है। इसे मैंने बैचलर्स और बिगिनर्स को ध्यान में रखकर बनाया है। ये आधे घंटे के अंदर बन जाएगा और इसका स्वाद लाजवाब है। इसके लिए हमें चाहिए आधा केजी चिकन, 4 बड़े साइज़ का प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट, ज़ीरा 1 बड़ा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 2 बड़ा चम्मच, हल्दी 1 चम्मच, धनिया, ज़ीरा और काली मिर्च का पाउडर 2 चम्मच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, तेल कोई सा भी आप वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, तेज़पत्ता और 2 सूखी लाल मिर्च। सबसे पहले चिकन को मैरिनेट करेंगे। एक बड़े बाउल में चिकन ले लेते हैं। इसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट और थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल डालेंगे। मैंने सरसों का तेल यूज़ किया है। सबको मैंने अच्छी तरह से मिला दिया है। इसे 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए। पैन गरम हो गया है, इसमें तेल डालते हैं। तेल गरम हो गया है, इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे, 2 लाल मिर्ची डालेंगे, तेज़पत्ता डालेंगे और अब प्याज डालेंगे। प्याज को मैंने काफ़ी मोटा मोटा काटा है। इसमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, मोटा मोटा ही रफली काट लेना है। मोटा प्याज जल्दी गल जाता है। प्याज में हम हल्दी डालेंगे, लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, बाकी मसाले अभी नहीं डालना है, बस इन्हीं दोनों चीज़ों को डालेंगे। लगभग 2-3 मिनट मैंने प्याज को भून लिया है। ये देखिए प्याज थोड़ा मुलायम हो गया। अब मैं इसमें ये चिकन डालूंगी जो 15 मिनट मैरिनेट हुआ है। इसे अच्छी तरह से चला लेंगे और मीडियम फ्लेम पे अभी पकाएंगे। 5-6 मिनट मैंने इसे भून लिया है। ये देखिए ये थोड़ा थोड़ा पकना शुरू हो गया है। चिकन को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ये मटन के मुकाबले बहुत जल्दी पक जाता है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालूंगी। अदरक लहसुन के पेस्ट में मैंने लहसुन की मात्रा ज़्यादा रखी है और अदरक की कम रखी है, 60-40 रखी है। जब हम मटन बनाते हैं तो उसमें लहसुन की मात्रा कम होती है, लेकिन चिकन में मुझे अदरक कम और लहसुन ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए चिकन काफ़ी हद तक पक चुका है, 50% से ज़्यादा पक गया है। मैंने इसे तकरीबन अभी 15 मिनट पकाया है बस। अब इसमें मैं नमक डालूंगी। ये धनिया, जीरा, काली मिर्च का पाउडर है जो मैं चिकन में डालूंगी। डालने से 10-5 मिनट पहले मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगी और इसे मिक्स करके 5 मिनट के लिए इसे छोड़ दूंगी। ये मसाला पानी के साथ फूल जाएगा और इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल खुल के बाहर आएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा। ये देखिए मसाला बिल्कुल फूल गया है। अब मैं इसे इसमें डाल दूंगी। इसे अच्छी तरह से चला दूंगी। थोड़ी देर चलाने के बाद आप अगर चाहें इसे तो कुकर में डाल के भी इसे पका सकते हैं। ये हाफ कुक हो गया है, 1 सीटी आने पर वो अच्छी तरह से पक जाएगा। लेकिन अगर आप इसे कुकर में बनाएंगे तो वो टेस्ट नहीं आएगा जो ये कढ़ाई में आएगा। इसमें और मुश्किल से 7 या 8 मिनट लगेगा कढ़ाई में बस, फिर ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा। ये देखिए मसाला मेरा बिल्कुल भुन गया है, साइड से तेल छोड़ रहा है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी। अगर आपको थिक ग्रेवी चाहिए तो कम पानी डालिए और पतला ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पानी डालिए। मुझे थिक ग्रेवी चाहिए इसलिए मैं थोड़ा सा पानी डालूंगी। फ्लेम तेज़ कर देंगे। पानी थोड़ा सा और डालूंगी। इसे अच्छी तरह से मिला के मैं
ढक्कन बंद कर दूँगी और इसे 5 मिनट तक पकाऊंगी। ये 95% पक चुका है। 2-3 मिनट हो गया है। देखिए ये बिल्कुल इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल सही है। मुझे ऐसा ही ग्रेवी चाहिए। कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। ये देखिए पका है कि नहीं, हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये हड्डी छोड़ रहा है, इसका मतलब ये पक गया है। अब गैस ऑफ कर देते हैं। अब हम इसे सर्विंग बोल में निकाल लेते हैं। मेरा चिकन करी बनके तैयार हो गया है। आपने देखा, इसे मैंने आधे घंटे के अंदर ही बना लिया है। इसमें मैंने ज़्यादा इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल नहीं किया है। इसमें मैंने कोई गरम मसाला नहीं डाला है, फिर भी इसका टेस्ट ऑसम है। इसे आप अपने घर में कम से कम एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ खाइए, सबको खिलाइए और मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।